आज हम हेलो गाइस, कैसा सभी लोग। तो आज हम लोग खेलने जाए सबसे और हमारा गोल है कि पूरे 5000 स्कोर करना है हमको, हमारा गोल है। तो चलो अभी हम हैं, आप लोग स्कोर में ध्यान देना। अभी तो मेरा 100 भी पानी है, लेकिन अब हो गया। हमको 5000 करना है। आज की वीडियो में कोशिश करेंगे 10,000, क्योंकि वैसे तो हमारा टारगेट सिर्फ 5000 का है, लेकिन हम 10,000 भी करने की कोशिश करेंगे। अगर हो जाए तो ठीक है। और मेरे को मूव सिखा रहा है, सीख ही लेते हैं। ये सीखने के लिए यू रॉक, आई एम द बेस्ट। स्काई हमको ये वर्जन कंप्लीट करना। वो जेक वाह, ये जूते तो काफी कमाल के हैं। ये ओ मैं गलती से टकरा गया, लेकिन मैं मरा क्यों नहीं? शायद से, लेकिन मेरा स्केट बोर्ड चल गया। अभी मेरा स्केट बोर्ड, ये शायद से स्केट बोर्ड हमारे स्केट बोर्ड की वजह से शायद मैं नहीं मरा। मुझको इतना कुछ खास आइडिया वाइडिया नहीं है। हाँ अरे, और मुझको इतने पीछे कहाँ स्पॉन कर दिया भाई? और ये कौन सी जगह है? मतलब मैं कुछ अरे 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 नहीं मर रहा। मैं तो सीधे ही जा रहा हूँ। यार मुझको नहीं पता ये क्या हो गया। गेम में ना ग्लिच आ रहा है, ग्लिच। अरे गाइस ग्लिच आ गया। वो रहा मैं मैप के नीचे हूँ। मैं मैप के नीचे कैसे आया भाई? और मैं मरा क्यों नहीं? सब चीज़ों से मेरा स्कोर क्यों नहीं बढ़ा? अब जाके बढ़ रहा है गाइस। यार ये तो काफी मिस्टीरियस है। तो मेरा नहीं बढ़ रहा स्कोर है, अबे भरा। हाँ यार, हमको 5000 करना है। ऐसा हमारा 5000 थोड़ी ना होएगा। और ये एक पोगो स्टिक है। मेरा आज मरने का मन कर रहा है वैसे बताऊँ तो सही। ये चलो, अरे मैं मम्मा को क्यों नहीं लेकर, लेकिन मैं टपक गया और मैं फिर से यहाँ पे मतलब मुझको मरना ही नहीं है। वाह, मरना ही नहीं है मुझको। यार ये गेम में कौन सा ग्लिच चल रहा है यार? मुझको नहीं समझ में आ रहा है। लो मैं मर गया और मैं फिर से यही पे स्पॉन हो गया। वाह, मैं तो यही करूँगा, यही मरना नहीं है भाई। यार गाइस ये पहुँचेगा भाई? मुझको नहीं लगता ये पहुँचेगा। मुझको ऐसा कुछ लगता है कि ये पहुँचेगा, लेकिन गाइस ये तो सच में नहीं पहुँच रहा है। मैं जल्दी से आ जा बस। सॉरी मैं अपनी आ रहा, मैं इसके साथ ही खेलता था ऐसे। अरे नहीं, मेरे को नहीं करना था। अरे नहीं, फिर से आप वेट करो। अब इतना कौन ही है? ये क्या है भाई? गाइस यार काफी टाइम ले रहा है। मैं तब तक सोच रहा हूँ कि ड्राइंग कर लेते हैं। ड्राइंग तो बस हमारे ये सारे मिशंस कंप्लीट हो गए। ये और हमारे नए मिशंस भी हो गए। रिसीव स्टार्टिंग गेम। अरे यार ड्राइंग, ये देखो, ये रिसीव करो। रिसीव पता नहीं यहाँ पे क्या कर रहा है आके। मुझको नहीं कुछ समझ आ रहा। रिसीव, जब मैं इसको दबा रहा तभी यहाँ पे कट हटा दो और कट लीव हाई स्कोर। और हमको तो ज़्यादा हाई स्कोर बनाना है। वैसे भी मैंने मरने का मन कर रहा था, तो जैसे टैप टू प्ले। अब देखना, अरे मुझको फिर से मत सिखा
है यार? लगता है इस गेम में बहुत ज़्यादा बग आ रहा है, इतना ज़्यादा बग रहा है कि कोई समझ नहीं सकता कितना ज़्यादा बग आ रहा है। इतना ज़्यादा आ रहा है कि कोई बता तक नहीं सकता कितना ज़्यादा आ रहा है। सच में इतना ज़्यादा आ रहा है कि इतना ज़्यादा आ रहा है कि इतना ही ज़्यादा आ रहा है। वाह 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 वाह, ताली बजनी चाहिए मेरे लिए, ये ताली बजनी चाहिए। अब बजा भी लो ताली। मत बजाओ गाइस, मत बजाओ, क्योंकि तुम्हारा भाई अभी 5000 स्कोर करके दिखाएगा। 10,000 भी कर लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस बार वीडियो में कोशिश करेंगे, लेकिन हम बनेंगे सबवे सर्फर्स का प्रो। घंटों तक खेलना पड़ेगा तब जाके बनेंगे प्रो। कैरेक्टर्स भी अनलॉक करेंगे, वैसे कोई बात नहीं है, करेंगे, सब कुछ करेंगे।